फ्राइडे रात 1 बजे, मिसिंग फैमिली टू मच। सो नौमान जो है वो हमें बाहर आउटिंग के लिए कराए हैं। सब बंद पड़ा है, सिर्फ फ्यूचर म्यूज़ियम हमने कहा चले ज़रा बाहर से देख लेते हैं। अभी तक हमने फ्यूचर म्यूज़ियम अंदर से नहीं देखा है। सो वी आर प्लानिंग टू गो टुमारो। अभी हम ज़रा उसको देखने आए हैं। बहुत खूबसूरत मौसम है, ज़बरदस्त क्लाउडिंग और वेटिंग फॉर रेन अलर्ट दिया हुआ है दुबई में ठीक ठाक किस्म का। तो आइए आप भी मेरे साथ देखिए ज़रा फ्यूचर ऑफ म्यूज़ियम। सो ब्यूटीफुल, सो एलिगेंट, जस्ट लाइक अ वाव। This mesmerizing beauty। वैसे तो पूरा दुबई ही बहुत ज़बरदस्त है। So my husband was having visa conference in this Emirates Tower 2 days back। Beautiful building। लेट नाइट 2 बजे से बारिश की प्रेडिक्शन है, लेकिन मैं दुआ कर रही हूँ अभी बारिश हो जाए तो हम भी ज़रा एंजॉय कर लें बाहर। सो लेट नाइट है लेकिन आप ट्रैफिक देख सकते हैं। दुबई नेवर स्लीप्स।